साउंड इफेक्ट्स के बारे में तो तुम सबको पता होगा, लेकिन इस्तेमाल फिर भी तुम वही पुराना रद्दी कबाड़ा कर रहे हो। देखो भाई, साउंड इफेक्ट्स का काम है तुम्हारी वीडियो की क्वालिटी को बढ़ाना, तो क्यों गिराने पे तुले हो भाई? कुछ नया माल लाओ। हाँ जी मित्रों, अब जल्दी से फॉलो कर लो, क्योंकि साउंड इफेक्ट्स तुम्हें आज इसी वीडियो में मिलेंगे, वो भी 1500 से भी ज्यादा, क्योंकि मैं देने वाला हूँ तुम्हें अपनी पूरी की पूरी साउंड इफेक्ट्स के 4-5 साल की मेहनत से इकट्ठे किए हैं, और एक भी साउंड कॉपीराइट इशू नहीं देगा, क्योंकि अपने को झमेला पसंद नहीं है और हर काम अव्वल नंबर का करते हैं। अब देखो, 5 साल की मेहनत है तो कुछ तो फीस लगेगी, थोड़ी मेरी मदद हो जाएगी और थोड़ी तुम्हारी। मेरी बायो में इस लिंक पर क्लिक करोगे तो तुम्हें सारा झामताम मिल जाएगा, और ये कुछ ही दिनों के लिए अवेलेबल है, बाद में मत मांगना। पर पहले ये